अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक ऑस्ट्रेलियन पैरट ब्रीडिंग पर कैसे आते हैं। आओ ऑस्ट्रेलियन पैरट। ये मेरे पैरट हैं और आओ अब अंदर चले पिंजरे के दिखाते हैं आपको। तो मेरा भाई लोग जो होते हैं वो मेडिसिन वगैरह देते हैं बच्चों को कि जल्द से जल्द ब्रीडिंग पर आते हैं। ये एकदम बेकार काम हो रहा है। अभी पैरट ये पैरट जो है ना, ये अभी ये 5 बच्चे थे, ये एक अभी है और अभी आप देख सकते हैं कि मादी ने अभी अंडे भी दे दिए हैं। ये 2 अंडे भी दिए हैं, बच्चा भी है। ये मादी है, ये मादी अंदर चली गई। तो वो भी एक बच्चा है, उसके बावजूद उसने फिर अंडे देना शुरू कर दिया। सिर्फ केमिकल वगैरह मत दें, ये सिर्फ ये जो चूना होता है कैल्शियम का ये दे दें। और बाजरा तो आप सब देखते हैं, बाजरा ही होता है। अभी एक मादी बैठी है। तो भाई ये नुस्खे वगैरह मत दिया करें अपने पैरट को। और मेरे सब मत जो बिना रहे सभी वो बैठी हुई आगे और 5-6 बैठी हुई है। ये 6 थे, अभी फिर बाहर आती हैं। ये भी जल्द से जल्द बाहर आएंगे। और गाइस कैसे हैं आप? वीडियो अच्छी लगे तो मेरा भाई लाइक लाजमी करें और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलें। शुक्रिया।